यार राजू, तूने बहुत बढ़िया दिमाग लगाया था। अरे ये लड़की कौन है? अरे इसे तो पहली बार देख रहे हैं, ये अपने गांव की नहीं लगती। हाँ सही कहा बाबू भैया, चलो इसे पटाते हैं। बाबू भैया मेरे पास एक आइडिया है इसे पटाने का, बोलूं क्या? अरे जल्दी बोल राजू, शुभ काम में देरी क्यों, आज तो इसे अपनी गर्लफ्रेंड बनाकर ही छोड़ूंगा। ऑल द बेस्ट बाबू भैया। अरे मैं आगे जानने के लिए वीडियो को लाइक कर दो।